हेलो, नमस्कार। मेरा नाम है नितिन भरारा। किसी भी ऑर्गेनाइजेशन की तरक्की में टीम और टीम स्पिरिट का बहुत महत्व होता है। एक ऑर्गेनाइजेशन तभी बढ़ती है जब सारे टीम मेंबर्स अपनी ईगो और अपनी पर्सनल ग्रोथ को साइड पर रखकर एकजुट होकर काम करें। ईगो पैदा होती है इस गलतफहमी से या इस मिसकंसेप्शन से कि मैं इस टीम का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट हूँ और मेरे बिना यह टीम या ये ऑर्गेनाइजेशन नहीं चल सकती। यह बात ना सिर्फ ऑर्गेनाइजेशंस बल्कि पर्सनल रिलेशनशिप में भी लागू होती है कि मैं सुपीरियर हूँ, कि मैं सर्वोपरि हूँ। ऐसी गलतफहमी, ऐसी मिसअंडरस्टैंडिंग, ऐसी मिसकंसेप्शन, ऐसी फॉल्स बिलीफ या फिर ऐसी मिस एप्रीहेंशन ही ईगो या अहंकार को जन्म देती है। और यहीं से शुरू होता है पतन या डाउनफॉल एक ऑर्गेनाइजेशन का या फिर एक रिलेशनशिप का या फिर एक इंडिविजुअल का। कहते हैं ना, अहंकार में तीनों गए, धन, वैभव और वंश। ना मानो तो देख लो रावण, कौरव, कंस। आइए सुनते हैं कैसे एक छोटी सी बूंद जैसी गलतफहमी से पैदा हुआ अहंकार एक बड़ी सी हरे भरे पेड़ जैसी ऑर्गेनाइजेशन का क्या हाल करती है। जी हाँ, आज की कविता का शीर्षक है गलतफहमी। गलतफहमी। तो आइए पैदा करते हैं गलतफहमी। एक पत्ते की गोद में ओस की एक बूंद बैठी थी। एक पत्ते की गोद में ओस की एक बूंद बैठी थी। मेरी वजह से पत्ते की सुंदरता है, यह सोचकर बूंद कुछ और ऐठी थी। मैं न होती तो ये पत्ता नीरस होता, सूखा होता। मैं न होती तो ये पत्ता नीरस होता, सूखा होता, धूल में लिपटा होता और एकदम रूखा होता। बूंद ने सोचा, यह मेरी ही तो माया है। बूंद ने सोचा, यह मेरी ही तो माया है, जिसके जादू से इस पत्ते ने पाई ये सुंदर हरी काया है। यह सोच सोच बूंद इतराती और मचलती थी। यह सोच सोच बूंद इतराती और मचलती थी। पत्ता हिलता था और वह बूंद खुशी से इधर उधर फिसलती थी। उधर पत्ते के मन में भी विचारों की एक लहर आती। उधर पत्ते के मन में भी विचारों की एक लहर आती। वह सोचता, अगर मैं ना होता तो यह बूंद मिट्टी में मिल जाती। मैंने ही तो इस गिरती बूंद को दिया सहारा है। मैंने ही तो इस गिरती बूंद को दिया सहारा है। मेरी गोद ही तो इस बूंद का संसारा है। यह नादान बूंद जो इतना इठलाती है, यह नादान बूंद जो इतना इठलाती है, नहीं जानती कि मेरे सिवा कोई न इसका साथी है। यह सोच सोच पत्ता खुशी से फूला नहीं समाता था। यह सोच सोच पत्ता खुशी से फूला नहीं समाता था। खुश होकर जोर जोर से हिलता था और गोद में बैठी बूंद को भी झुलाता था। पत्ता टहनी से जुड़ा था और टहनी के मन में भी थे विचार आते। पत्ता टहनी से जुड़ा था और टहनी के मन में भी थे विचार आते। टहनी सोचती, अभी झटक कर गिरा दूं तो भूल जाएगा सारी बातें। टहनी सोचती थी कि इस पत्ते ने बचपन से मेरी बाह पकड़ी है। टहनी सोचती थी कि इस पत्ते ने बचपन से मेरी बाह पकड़ी है। फिर भी समझता है कि टहनी तो एक मामूली लकड़ी है। इसके जैसे कितनों ने पकड़ी मेरी कलाई है। इसके जैसे कितनों ने पकड़ी मेरी कलाई है। मैंने ही इन्हें थामा है जब कभी जोर से हवा आई है। आंधी और तूफान इन्होंने मेरे ही सहारे तो झेले हैं। आंधी और तूफान इन्होंने मेरे ही सहारे तो झेले हैं। मेरे बिना तो ये बिल्कुल नादान और अकेले हैं। गर्व से फूल गई टहनी और मंद मंद मुस्काई। गर्व से फूल गई टहनी और मंद मंद मुस्काई। हवा चली और झूम झूम लहराई। इस पेड़ पर टहनियों का झुरमुट बहुत घना था। इस पेड़ पर टहनियों का झुरमुट बहुत घना था। उन्हें अपने कांधों पर उठाए एक सुडौल तना था। तना बहुत मजबूत था। धरती पर उसकी अच्छी पकड़ थी। तना बहुत मजबूत था। धरती पर उसकी अच्छी पकड़ थी। इतना बोझ अपने कांधों पर उठाए था, तभी तो इतनी अकड़ थी। तना तनकर मन ही मन बोला। तना तनकर मन ही मन बोला, कहूंगा वह बात जो है मुझे कहनी। कहूंगा वह बात जो है मुझे कहनी। मेरे ही कारण इस पेड़ का है हर पत्ता और हर टहनी। मैंने इन्हें उठाया है, मुझ में अपार बल है।
मैंने इन्हें उठाया है, मुझ में अपार बल है, मैंने इनकी प्यास बुझाई है, मुझसे होकर इन तक पहुँचता धरती का जल है। यह सोच सोच तना खुशी से फूला नहीं समाया, यह सोच सोच तना खुशी से फूला नहीं समाया, खुद की छाती ठोकी और पीठ को थपथपाया। अब तक कहानी हो चुकी काफी संगीन थी, अब तक कहानी हो चुकी काफी संगीन थी। यह सब बातें जानती थी पेड़ की जड़, जिसे ढांपे मिट्टी की जमीन थी। जड़ मन ही मन बोली, माना कि तना चाहे इस पेड़ का धड़ है। जड़ मन ही मन बोली कि माना कि तना चाहे इस पेड़ का धड़ है, लेकिन इस पेड़ की जान तो जमीन के नीचे बैठी जड़ है। जड़ बोली, मैं जड़ हूं, तभी यह चेतन है। जड़ बोली, मैं जड़ हूं, तभी यह चेतन है। निस्वार्थ इसे बढ़ाया है, कभी न मांगा वेतन है। मैं हिली तो ये हिल जाएगा, मैं हिली तो ये हिल जाएगा। इस पर टहनी न उगेगी, टहनी पर पत्ता न खिल पाएगा। मैंने इसे परोसा है, तभी ये हुआ इतना बड़ा है। मैंने इसे परोसा है, तभी ये हुआ इतना बड़ा है। और भूलो मत, आज भी ये मेरे ही पंजों पर खड़ा है। मैं फैलती हूँ, तभी ये बढ़ता है। मैं फैलती हूँ, तभी ये बढ़ता है। फिर न जाने ये क्यों अकड़ता है। जड़ बार बार ये सोचे और खुद को और निहारे। जड़ बार बार ये सोचे और खुद को और निहारे, खुश होकर अपने पांव भी मिट्टी में और पसारे। तभी जोर की आंधी चली और भयंकर तूफान आया। तभी जोर की आंधी चली और भयंकर तूफान आया, और उसने पेड़ को पटक कर जमी पर गिराया। पेड़ छिन्न भिन्न होकर धरती पर पड़ा था। पेड़ छिन्न भिन्न होकर धरती पर पड़ा था। कौन कहेगा कि यही पेड़ कुछ देर पहले सीना ताने खड़ा था। अहंकार की एक बूंद से विश्वास का पेड़ हिल जाता है। अहंकार की एक बूंद से विश्वास का पेड़ हिल जाता है। पेड़ पेड़ ना रहकर जड़, तना, टहनी और पत्ता हो जाता है। जड़ की अकड़, तने का तनाव, टहनी का घमंड, पत्ते की हेकड़ी और बूंद का अहंकार। जड़ की अकड़, तने का तनाव, टहनी का घमंड, पत्ते की हेकड़ी और बूंद का अहंकार। इन्हीं से तो खत्म होता है इनका आपसी प्यार। वह माली भी दुखी था जिसने इस पेड़ को सींचा और बढ़ाया था। वह माली भी दुखी था जिसने इस पेड़ को सींचा और बढ़ाया था। उसकी आंखों से बहकर गालों पर आंसुओं का एक सैलाब आया था। एक समय था जब वह माली इस पेड़ को पोसता था। एक समय था जब वह माली इस पेड़ को पोसता था। आज वह गिरे हुए पेड़ के पास बैठकर खुद को ही कोसता था। उसी ने पेड़ की डाल पर बैठकर माथे पर आए पसीने को हाथ से झटकाया था। जी हाँ, उसी माली ने पेड़ की डाल पर बैठकर माथे पर आए पसीने को हाथ से झटकाया था। वह पसीने की ही बूंद थी जिसे पत्ते ने गलत फहमी में ओस की बूंद समझकर झुलाया था। वह पसीने की ही बूंद थी जिसे पत्ते ने गलत फहमी में ओस की बूंद समझकर झुलाया था। ओस की बूंद समझकर झुलाया था। थैंक यू, धन्यवाद। आई होप यू लाइक दिस पोएम। स्टे अवे फ्रॉम गलतफहमी, गलतफहमियों से, मिसअंडरस्टैंडिंग से दूर रहें, ईगो से दूर रहें। थैंक यू, होप यू लाइक इट। सी यू अगेन।